अरे खतरनाक लोग हैं। अरे बाबा, मेरे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि इस बार खांसी ठीक होगी या नहीं। खांसी तो ठीक होगी ही बालक, क्योंकि इस वक्त उसकी आत्मा इसके अंदर है। अगर इसको सुई लग गया तो समझो उसको लग गया। बाबा 1 मिनट रुको जरा। बाबा, ये लो अमेरिकन सुई लगाओ। डॉक्टर साहब ने कहा था इसी से खांसी ठीक होगी। अबे साले, बालक तनिक इधर आओ। साला इतना मोटा सुई इसको कहाँ घुसाएंगे? और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। सारी बात